तो पहले इस टायर को उठाओ, फिर वो बॉटल को उठाओ। अभी आपको एक तरफ से चेक करना पड़ता है। तो बॉटल उठाओ, अभी आप चेक करो उसमें, ऐसे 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 चेक करो, ऐसे ऐसे दबा के देखो। पंचर जहाँ पे आएगा उधर पे बबल्स आएंगे तो उसको मार्क कर लो। ये हमारा रेगुलर कस्टमर है वो गाइस, इनको पंचर मिल गया अभी। ओह, आई फाइंड आउट वन पंचर। हाँ, ये इंग्लिश में छाट रहे हैं, देखो आई फाइंड पंचर। तो गाइस देख, पंचर मिला मुझे। तो चेक करो, पूरा चेक करो, पूरा टायर चेक करो, ऐसे ऐसे चेक करो, ऐसे ऐसे फवारा जैसे चेक करो। मैं पंचर चेक कर दे रहा हूँ, ये क्या करेंगे। यहाँ देखिए थोड़ा सा, ये नहीं है पंचर, है ना? हाँ, ये वाला पुराना पंचर है, इसमें लीकेज नहीं हो रहा है, मगर इसको मशरूम पंचर बना देंगे हम, क्योंकि आगे चल के दिक्कत करेगा। अकेला एक ही पंचर है, बड़ा सा तो है। गाइस, इन्होंने जो पंचर फाइंड किया, इस पे पानी डालो। ये जो फाइंड किया है ये बहुत बड़ा पंचर है, फट